इतिहास के पन्नों में कुछ नाम जानबूझकर मिटा दिए गए। क्या ये भूल थी या साजिश? मुगलों के दरबार में लिखे गए इतिहास ने बहुत कुछ छुपाया था। जहाँ सच्चाई की कलम चलनी थी, वहाँ फरमानों ने शब्दों को कैद कर लिया। किसी का नाम लिखा गया, किसी का मिटा दिया गया, और ऐसे शुरू हुआ इतिहास की राजनीति। अकबरनामा, जिसे सच का आईना कहा गया, पर कुछ पन्ने ऐसे थे जो आज तक किसी ने नहीं पढ़े, क्योंकि वो नाम राजाओं के नहीं, डर के थे। जहाँ कभी अकबर ने न्याय दिया, वहीं इतिहास को भी न्याय से वंचित कर दिया गया। कुछ नाम जो सच थे पर अब अफसाने बन गए। जिन तलवारों ने साम्राज्य की नींव हिलाई, उनका नाम तक लिखा नहीं गया, क्योंकि हकीकत ताकत के आगे झुक गई थी। दरबार के इतिहासकार बिके हुए नहीं थे, पर डर में जी रहे थे, क्योंकि एक गलत नाम लिखना सिर कटवाने जैसे था। कुछ हिंदू राजा दुश्मन नहीं थे, साथी थे, पर दरबार में उनकी कहानी गायब कर दी गई ताकि साम्राज्य की छवि पवित्र बनी रहे। मालवा की धरती पर जो शौर बहा, वो इतिहास की स्याही में डूब गया, क्योंकि उसे लिखने वाला डर से कांप गया। फरमान था, सच लिखो, मगर ऐसा जो राज को नुकसान न पहुंचाए। इतिहास बना नहीं, बनाया गया राजनीति की कलम से। राजस्थान की हवाओं में अब भी वो नाम गूंजते हैं जो किताबों से मिटा दिए गए, मगर पत्थर अब भी सच्चाई जानते हैं। वो रानियां जिनके त्याग से साम्राज्य हिला दिया, उनका नाम तक नहीं लिखा गया, क्योंकि वो कहानी मर्दाना गौरव को चुनौती देती हैं। जब भाषा बदली, अर्थ भी बदल गए। संस्कृत से फारसी तक पहुँचते पहुँचते सच का चेहरा पहचान में नहीं आया। औरंगजेब के दौर में इतिहास इबादत बन गया, जहाँ सच कुर्बान हुआ और सत्ता को खुदा बना दिया गया। कुछ नाम मिटा दिए गए ताकि डर अमर रहे। ग्वालियर की जीत जो इतिहास में दर्ज होनी थी, वो महज फुसफुसाहट बन गई, क्योंकि सच्चाई दरबार की नीति से मेल नहीं खाती थी। जब सत्ता ने कलम पर पहरा लगाया, संतों ने सच्चाई को पत्तों पर छुपा लिया ताकि आने वाली पीढ़ियां भूल ना जाएं। हर राजपूत राज का हिसाब रखा गया, मगर कुछ नामों को जानबूझकर छोड़ दिया गया, क्योंकि सच्चाई सत्ता की नींव हिला सकती थी। बुंदेलखंड की मिट्टी में वो राज दफन है जो दरबार की किताबों में जगह नहीं पा सके। शायद अब वक्त है उन्हें फिर से पढ़ने का। एक चित्रकार ने कलम से वो खींचा जो इतिहासकार ने मिटा दिया। रंगों में छुपी वो सच्चाई आज भी जिंदा है, बस कोई देखना नहीं चाहता। राणा संगा का नाम लिखा गया, फिर स्याही से ढका गया, क्योंकि उसे स्वीकार करना मुगल अजेयता को तोड़ देता। जहाँ कभी मंदिर थे, वहाँ अब सिर्फ नक्शे हैं। इतिहास ने इमारतें नहीं, पहचान मिटाई थी, और वो मिट्टी आज भी गवाही देती है। अबुल फजल की कलम चलती रही, पर हर शब्द से पहले डर रुक जाता था। कुछ नाम जो सच थे, वो सफ़ों से गायब हो गए। बंगाल की बारिश ने वो रिकॉर्ड बहा दिया जिन्हें कभी पढ़ा ही नहीं गया। शायद प्रकृति भी सच को आजाद करना चाहती थी। एक इतिहासकार ने सच्चाई लिखी, पर उसके पन्ने कभी दरबार तक पहुंचे नहीं, क्योंकि सच सजा से बड़ा गुनाह था। गढ़वाल की धरती ने वो जंग देखी जिसका जिक्र किसी किताब में नहीं, क्योंकि इतिहास सिर्फ दिल्ली से लिखा गया था। कुछ इतिहास जले, कुछ दबा दिए गए। सच्चाई राख में बदल गई और सत्ता ने उसे राज कह दिया। हर जीत के पीछे कई नाम थे, पर दरबार ने बस एक ही नाम लिखा, बादशाह। बाकी सब मिटा दिए गए जैसे वो कभी थे ही नहीं। जिस सच्चाई को मिटाने की कोशिश हुई, वो धरती के भीतर छुपा ली गई ताकि वक्त आने पर फिर से बोले। कविता में सच लिखा गया था, पर डर ने उसे आग में डाल दिया। कभी कभी शब्दों से ज्यादा आंसू बोलते थे। कलम कांप रही थी, एक तरफ सच्चाई थी, दूसरी तरफ सिर कटने का डर। इतिहास ने सिर बचाया, सच्चाई नहीं। विजयनगर की वीरता को छोटा दिखाया गया ताकि साम्राज्य खुद को महान कह सके। झूठ को भी अगर बार बार लिखा जाए, वो इतिहास बन जाता है। दरबार में बैठे थे कई हिंदू मंत्री, पर किताबों में बस सलाहकार लिखा गया, क्योंकि नाम बताना कमजोरी माना गया। मरने से पहले उसने वो लिखा जो दर में कभी नहीं लिखा, क्योंकि मौत सच से कम डरावनी थी। वो पन्ने अब भी इंतजार में है। दरिया ने वो नाम बहा दिए जो किताबों से निकाल दिए गए थे, पर पानी सब याद रखता है। जब दरबार ने सच्चाई छिपाई, मंदिरों ने उसे संभाल लिया। सदियों बाद भी वो शब्द अब भी वही है। भारत का नक्शा भी राजनीति से बना, जहाँ हर रेखा सत्ता की कहानी कहती थी। नाम मिटाना हक मिटाने जैसे था। अनुवाद नहीं, बदलाव हुआ था। हर शब्द से इतिहास की दिशा मुड़ गई। सत्ता ने ज्ञान को भी अपनी चादर में लपेट लिया। उसने आखिरी सांस तक लड़ाई की। उसका नाम किसी किताब में नहीं, पर हवा में आज भी उसका गर्जन सुनाई देता है। यहाँ ज्ञान नहीं, डर फैला था। जहाँ हर शब्द से पहले बादशाह की इजाजत लेनी पड़ती थी। इतिहास कैद था, सच्चाई गैर हाजिर। जिन हाथों ने ताजमहल जैसे अजूबे बनाए, उनका नाम तक नहीं लिखा गया, क्योंकि उनका धर्म राज नहीं था। शब्द जो वीरता का गान थे, अब अधूरे पन्नों में खो गए, क्योंकि सच के गाने की इजाजत नहीं थी। जब बाहर से इतिहासकार आए तो डर था कि कहीं सच्चाई खुल ना जाए। सत्ता ने पर्दे डाल दिए सच्चाई पर भी। कई सच्चाइयों सरहद पार चली गई, क्योंकि अपने मुल्क में उन्हें जगह नहीं मिली। इतिहास कभी कभी परदेश में भी जिंदा रहता है।
फरमान था साहब, जो नाम सत्ता को चुनौती दे वो इतिहास में नहीं आएगा और बस सच वही खत्म हो गया। घंटी अब नहीं बजती मगर उसकी गूंज आज भी इतिहास में सुनाई देती है, सिर्फ सुनने वाला चाहिए। अजमेर के किले में वो रिकॉर्ड रखे गए जो सच्चाई से ज्यादा डर के थे। इतिहास सच का नहीं सत्ता का आईना था। कुछ इतिहासकार झुके नहीं, उन्होंने वो लिखा जो देख चुके थे, भले ही उनके नाम कोई ना जान पाए। दिल्ली की गलियों में जो सच दबा पड़ा है वो वक्त के साथ ढह रहा है, कभी कोई उसे पढ़ेगा तो इतिहास फिर बदलेगा। चित्तौड़ जला मगर उसकी कहानी नहीं लिखी गई क्योंकि वो साहस मुगल गौरव से बड़ा था। सत्ता ने आंसू छिपा लिए, जो लिखा नहीं गया वो चित्रों में छिपा दिया गया। रंगों ने वो कहा जो शब्द नहीं कह सके। इतिहास कला में बच गया। जहाँ दुश्मन का नाम होना चाहिए था वहाँ बस विद्रोही लिखा गया। इतिहास ने नाम मिटाए मगर असर नहीं। वंश बदल दिए गए, खून की कहानी छुपा दी गई। सत्ता ने खुद को ईश्वर की मर्जी कह दिया, इतिहास फिर झुक गया। काशी के पंडितों ने सच लिखा मुगल नामों के नीचे ताकि सच्चाई जिंदा रहे, भले पहचान छिपी रहे। लोहे के दरवाजे में बंद है वो पन्ने जो बादशाह पढ़ना नहीं चाहते थे, पर सच कभी हमेशा बंद नहीं रहता। सदियों बाद जब वो पन्ना खुला तो सच्चाई फिर सांस लेने लगी। इतिहास ने खुद को फिर से लिखा। नाम मिटाए जा सकते हैं, इतिहास नहीं, क्योंकि भारत की मिट्टी हर सच्चाई याद रखती है। वो सच्चाई अब फिर सामने आने लगी है।